फोर्ड का इको स्पोर्ट है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कितना इसमें आवाज़ कर रहा है, तो देख सकते हो। मार्किंग मारा, देख सकते कैसा प्ले हो रहा है पूरा। क्या ना इसका ये बैरिंग जो है टूट गया है, खाली ये आवाज़ कर रहा था। तो देख सकते हो नया अपना वाटर पंप है, जो इसके अंदर देख सकते हो फोर्ड का फिटिंग करते हैं इसको भी, फिर आपको फिटिंग करके फिर गाड़ी स्टार्ट करके चेक दिखाते सकते हो। इसको भी हमने फिटिंग कर रहे हैं। तो यहाँ देख सकते हो इसका हमने वाटर पंप जो इसको इंस्टॉल कर दिया, और इसका टाइमिंग भी हमने लगा दिया, सेम जैसा हमने खोला था मार्क वैसा ही। इधर देख सकते हो, इधर पे हमने ये मार्क मारा था इसके सामने, और जस्ट यहाँ पे भी मारा था ये एग्जॉस्ट कैम का भी, इधर देख सकते हो। इसको अपने हिसाब से मार्किंग मारे खोला हुआ था, तो अभी हमने इसका टाइम बेल्ट वापस से इसको चढ़ा दिया। इधर देख सकते हो, इधर देख सकते हो। इससे स्टार्ट करो, बरोबर है। आप तो देख सकते हैं अपना एकदम परफेक्ट है ये, अपने गाड़ी कोई आवाज़ भी नहीं आ रहा है अभी इधर पे।